हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल फिरोज अहमद यूपी 36। आप लोग जैसा देख सकते हैं कि मैं क्या कर रहा हूँ। ये जो है भाई शहद है और ये जो है अदरक का रस निकाल रहा हूँ। ये अदरक इसमें थोड़ी है और थंबनेल लगाऊंगा तो आप लोग समझ जाएंगे किस रिलेटेड पे वीडियो है। इसमें है, देख सकते हैं अदरक इसमें है। तो इसको जो है इसमें कॉटन दान में इसका कूट के रस निकाल लें आप। इसमें पूरा कूट के 2-3 दफ़ा कूट के आप रस निकाल लें और रस निकालने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगा क्या करना है। रस निकालने के बाद जिसको खांसी आती है, सूखी खांसी, और आज तो कोरोना का टाइम चल रहा है। कोरोना में आप लोग देखते हैं कि खांसी आती है और गला सूख जाता है, बार बार ऐसे ऐसे आवाज़ करना पड़ता है तब साफ़ होता है। ज़्यादा खांसी आती, सूखी खांसी आती है, सीने में बलगम जमा है, उस रिलेटेड पे वीडियो है। इसका उपयोग आप अगर लगातार 5 से 4 दिन कर लेंगे तो आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। इसमें बस आपको करना क्या है, अच्छी खासी जो है अदरक ले लें आप। तकरीबन ले लें 100 ग्राम 150 ग्राम अदरक। उसको छील के और गुस्तादान में कूट के और कूटने में उसका रस निकाल लें। रस निकालने के बाद इस किसी प्लेट में अपना रस निकाल के रख लें और उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ। पहले कूट लेता हूँ, उसके बाद मैं आगे वीडियो बनाता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। तो आप लोग देख रहे हैं अदरक की कुटाई हो रही है। कायदे से इसमें कूट लें, एक दफ़ा रस निकाल के फिर कूट लें। और कूटने के बाद कोई अपने आपके पास चम्मच हो ऐसे, और चम्मच से निकाल लें ऐसे। और निकालने के बाद ऐसे करके अपना ऐसे रस निकाल लें। देखें, रस निकालना है, इसका अदरक का रस निकालना है। खांसी के लिए भाई ये दवा है। जिसको खांसी की दिक्कत है उसी के ये दवा है। सूखी खांसी, बलगम खांसी कोई भी है उसके रिलेटेड में वीडियो है। और ये जो है खाना सुबह जो है या तो बासी मुँह या तो खाना खाने के आधा घंटा बाद दिन में 3 दफ़ा आप इसको यूज कर सकते हैं। छोटा वाला जो चम्मच होता है जिससे आप लोग कुछ भी खाते पीते हैं, उसी चम्मच से 2 चम्मच इसको खाना है। और इसमें भी एक चीज़ और मिलेगी, शहद, जिसको हम लोग हनी बोलते हैं, वो भी मिलेगी। और जिसको खांसी के साथ साथ सांस भी फूलता है, जिसका सांस भी फूलता है, उसके लिए मैं वीडियो बनाऊंगा उस पर भी। लेकिन ये जो है इससे सांस की कोई वो नहीं है, इससे सांस वास नहीं ठीक होगा। लेकिन इतना है, जिसको हल्का फुल्का जो है खांसी आता है और ठीक नहीं होता, हमेशा गले में फंसा रहता है, हमेशा उसको ऐसे आवाज़ करना पड़ता है। और कोरोना का टाइम है, इस वक्त आदमी हॉस्पिटल नहीं जा सकता है, तो ये घर की दवा है, ये घर में अपना कर सकता है। 1-2 दफ़ा ऐसे रस निकाल के फिर दोबारा कूटना है और इसका बराबर रस निकाल लेना है, वेस्ट ना जाए। उसके बाद फिर ऐसे हाथों से देख सकते हैं पूरा रस इसका निकल रहा है। रस निकालने के बाद फिर से इसको कूटें, इसमें भी रस है। 2 दफ़ा 3 दफ़ा ऐसे करके पूरा रस इसका निकाल देना है।
देख सकते हैं ये मैंने तीसरी बार इसका रस निकाला हूँ। अभी भी रस है, लेकिन अब मेरा पर्याप्त मात्रा में मेरा हो चुका है। आपके पास टाइम हो अगर तो आप अच्छे से निकाल सकते हैं, उसमें कोई वो नहीं है। तो इसका रस निकल चुका है पूरा, देख सकते हैं अदरक का। अब इसमें आपको लेना है हनी, शहद। देख सकते हैं कहीं से जाके मॉल से या बकाला से कहीं से इसको खरीद सकते हैं आप। ये 10 रियाल का मैंने खरीद कर लाया है। आप ऐसे भी आप में खरीद सकते हैं। और उसके बाद इसमें अच्छी मात्रा में चम्मच लें, ऐसा ही चम्मच देख सकते हैं, तकरीबन इतना देख लो। ये बड़ा चम्मच है भाई, इसका बराबर का, और इसमें पूरा डाल दें। ये दवा मेरी 2 दिन के लिए तो बनी ही गई है तकरीबन। ये बड़ा चम्मच है, छोटे वाले चम्मच से आपको 2 चम्मच खाना है। इसको 2 चम्मच आप मुंह में डाल के इसको खा लेना है। और बच्चों के लिए, जो बच्चे हैं 8 साल से नीचे, उनके लिए जो है ऐसे ही बनाएं। कोई उसमें डिफरेंट नहीं है, कोई बदलाव नहीं है, कोई वो नहीं है कि इसमें आपको बच्चों के लिए कुछ दूसरा करना है। और इसको पूरा मिला लेना है। बच्चों के लिए बस यही रहेगा। इसको मिलाने के बाद, पूरा बन जाने के बाद पूरा मिक्स कर लें। शहद और ये अदरक का जूस जो है पूरा मिल जाए। उसके बाद बच्चों के लिए बस क्या करना है, आपको जो छोटा चम्मच होता है उसी से 1 चम्मच बच्चे को पिलाना है। बस ये ध्यान रहे, खाना खाने के 1 घंटा बाद या तो फिर बासी मुँह। कोई इसमें परहेज नहीं है कि लाजिमी बासी मुँह, लेकिन खाना खाने के 1 घंटा तक इसको नहीं लेना है। 1 घंटे बाद ही आप लें, आधा घंटे बाद आप लें, और सुबह या तो बासी मुँह ले सकते हैं। आपकी खांसी 5 दिन के अंदर, आपको अगर खांसी में आपको तो बदलाव और आराम तो आ जाएगा 2 ही 3 दिन में, लेकिन आपको 5 दिन के अंदर इसका जो है फ़ायदा आपको पसंद आएगा कि हाँ कोई फ़ायदा था। तो आप ऐसे पूरा मिला लें, अच्छे से पूरा मिल जाए, घुल जाए। अदरक में जो है अच्छी खासी जो एलर्जी, शरीर में एलर्जी हो जाती है, बैक्टीरिया हो जाता है गले उले में, तो उसको मारने में अदरक में बहुत तत्व पाए जाते हैं अच्छे अच्छे। और शहद का काम तो आप जानते ही हो, शरीर में कफ वफ अगर जमा है तो इसका हटाने का काम गुड़ का काम करता है। जैसे गुड़ होता है वैसे शहद तो गुड़ से ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो ऐसे आप ये देखो बराबर मिल चुका है। अब इसी तरीके का, तो कांटे वाला चम्मच है, इसी तरीके का चम्मच आता है बढ़िया बंद हुआ, उससे आदमी जो है एजदार आदमी है अगर, तो वो 2 चम्मच, लड़का है 8 साल से नीचे वो 1 चम्मच, दिन में 3 दफ़ा आपको लेना है, सुबह दोपहर शाम। 5 दिन के अंदर आपको आराम नहीं आएगा तो आप मेरी कमेंट में बताना। और जिसको सांस की प्रॉब्लम है उसके लिए मैं अभी जस्ट 5 मिनट बाद बताऊंगा। जिसको सांस लेने में दिक्कत होती है, सांस की, इससे सांस के रिलेटेड में कोई भी वीडियो नहीं है।